कभी आपके ईयरफोन में एक बड़ में आवाज आ रही है और दूसरे में बिल्कुल सन्नाटा है और आप सोच रहे हो ये भी खराब हो गए। रुक जाओ, नए ईयरफोन्स लेने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हर एक के फोन में एक ऐसी खुफिया सेटिंग होती है जिससे उनके ईयरफोन फिर से जिंदा हो सकते हैं। तो उसके लिए अपने फोन की सेटिंग्स में आके यहाँ पर सर्च करो हियरिंग और यहाँ आके मोनो ऑडियो को ऑफ करो और अगर कोई चैनल लेफ्ट या राइट ज्यादा बढ़ गई हो तो उसको ऐसे बैलेंस कर लो। अब आपके ईयरफोन बिल्कुल नए जैसे हो जाएंगे, लेकिन ये सेटिंग हर एक के फोन के हिसाब से डिफरेंट होती है। तो कमेंट करो अपने डिवाइस का नाम और हाँ 3 200 क्लब तैयार करके मुझे फॉलो कर लेना।